काशीमीरा हाईवे पे अभी हम मौजूद हैं। यहाँ पे एक हादसा हुआ है और ये हादसा ये है कि एक ट्रक वाले ने गाड़ी को ये दूर से गाड़ी को 3 मिनट की दूरी पर है और ये 3 मीटर की दूरी पर ये गाड़ी थी और उसको घसीटते हुए ये ट्रक ड्राइवर ये लेकर आया और ट्रक ड्राइवर यहाँ से भाग चुका है, फरार है। और ये गाड़ी का आप यहाँ देख सकते हैं कांच वगैरह सब कुछ टूटा हुआ है और किस प्रकार यहाँ पे ये पूरा ट्रक इससे गाड़ी से सटा हुआ है। तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से उस ट्रक ड्राइवर ने इस गाड़ी को टक्कर मारी होगी। इस गाड़ी में पूरी फैमिली एक मौजूद थी और उस फैमिली का एक सदस्य हमारे साथ मौजूद है, उनसे बातचीत करेंगे कि आखिर हुआ क्या था। सर आपका नाम बताइए। मेरा नाम मनोज पिल्ले है। जी सर, क्या हुआ था? मेरा समाज का मित्र है जी। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया तो ऐसे घटना हो गया, अब जल्दी आ जाओ। तो आते आते जो ड्राइवर भाग गया तो हम लोग काश्मीर चौकी में हम लोग कंप्लेंट किया तो FIR का जो दफना चालू कर रहा है अभी। तो अभी उन्होंने क्या बोला, ड्राइवर भाग गया तो अभी इनका क्या पूरा फैमिली था गाड़ी में। अच्छा। गाड़ी में उनको बच्चे को शायद एक हाथ में कुछ जोर लग गया। अच्छा। बाकी कुछ तो नहीं है, लेकिन उसको बच्चे लोग को घर पे लेके गया हुआ है और जो गाड़ी चला रहा था। आपका नाम सर? गोपी। और आप इसके से? मैं इनका फ्रेंड है। अच्छा, आप जो हादसा हुआ लेकिन उसके बाद उसने फोन करके 3.5 मीटर 4 मीटर उसको घिस के लेके गया गाड़ी को। अच्छा, घसीट के लेके? हाँ, घिस के लेके गया। तो सर क्या लगता है कोई दुश्मनी की वजह से या फिर? नहीं, दुश्मनी की वजह से नहीं, दुश्मनी वो नहीं सकते शायद, लेकिन उन्होंने पिया होगा शायद ड्राइवर। वही हो सकता है। ड्राइव का केस लगता है। हाँ, यह है कि वो मालूम नहीं है। तो यहाँ अभी ये भी मीरा भाईंदर में एक और नया किस्सा सामने आ रहा है और ये है कि ट्रक ड्राइवर या फिर वाहन चालक जितने हैं वो लोग ड्रिंक करके ड्राइव कर रहे हैं। तो एक ड्रिंक एंड ड्राइव का एक केस हमारे सामने चलता नज़र आ रहा है यहाँ पे आपके सामने। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नहीं था, वो शायद भाग गया हो। जी तो उतर के भाग गया। इस बात की थोड़ी बहुत गुंजाइश है कि वो ड्रिंक करके चला रहा था। ड्रिंक का हमें मालूम नहीं है, वो उतर के चला गया उतना ही मालूम है ड्राइवर। वो बीच में जो रश हो गया था। अभी आप लोगों ने FIR वगैरह? हाँ, जो गाड़ी चला रहा था वो स्टेशन में बैठा हुआ है, उधर FIR करने के लिए गया हुआ है। मैं मेरा घर पे जा रहे थे, मम्मी के घर पे जाके वापस मेरा घर नाइव पे जा रहे थे। पीछे से एक बड़ा ट्रक आके धोखा, वो 2-3 बार धोखा। मैं सोचा नीचे से कुछ पत्थर कुछ चल रहा था, मेरे को नोटिस नहीं किया। पीछे मेरे बच्चे लोग था, वाइफ थी, वो लोग आवाज़ दिया। वो टाइम तक वो खींच के राइट साइड में लेके गया वो गाड़ी पूरा। जी, तो सर किसी को नुकसान पहुंचा है? नुकसान ज़्यादा बड़ा नुकसान कुछ नहीं है, थोड़ा कुछ वो प्रेशर का कुछ है। वो मैं पूरा ब्लैंक हो गया वो देख के। तो सर गाड़ी में 4 लोग थे। और सर 3 मेरा 2 लड़की थी, वाइफ थी। थोड़ी देर पहले पता चला कि पुलिस FIR लेने को तैयार नहीं थी, फिर क्या? ऐसा कुछ नहीं है, उधर बहुत भीड़ था। जी। इसलिए तो हम लास्ट आने वाला है और ऑटोमेटिक हमको अच्छा प्रेफरेंस दिया, प्रॉब्लम नहीं था। उनका बिजी शेड्यूल के हिसाब से वो लेट हो गया उतना। उनका पास भी अपने अलावा बहुत लोग थे। तो जिस ट्रक ने इस गाड़ी को टक्कर मारी वो ट्रक ड्राइवर जो था वो गाड़ी को इस एरिया से लेकर गया और इस एरिया से घसीटते हुए उस ट्रक ड्राइवर ने उस गाड़ी को वहां जाके छोड़ा है जहां पे अभी उसकी दशा आप देख सकते हैं। पूरी गाड़ी ठुकी हुई है, वहां पे कितने स्ट्रेच पड़े हुए हैं गाड़ियों पे ये आप देख सकते हैं। गाड़ी का शीशा टूटा हुआ है और कितनी बुरी तरीके से यहाँ पे दरवाज़ा भी पूरा ओपन है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे परिवार जो इसमें बैठा था अंदर उसको कितनी परेशानी का सामना करना पड़ सकता था। कोई भी हादसा, बड़ा हादसा हो सकता था, लेकिन शायद वो हादसा होते होते बचा है। तो आखिर इसमें गलती किसकी है वो पुलिस इस बात की जब जानकारी देगी तो वो अपने आप पता चल जाएगा। तब तक के लिए देखते रहिए MB Live।